हाय गाइस, वंस अगेन वेलकम टू माय चैनल साईं आयुर्वेद भवन। साईं आयुर्वेद भवन में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड टुडेज टॉप इज हमदर्द जोशीना। आज मैं इस वीडियो में आपको हमदर्द जोशीना टॉनिक के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन दूंगी। इससे रिलेटेड सभी जानकारियां आपको दूंगी। ये कौन से डिजीज में फ़ायदेमंद है, इसमें कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, इसकी प्राइस क्या है, इसकी डोज क्या होनी चाहिए, इस तरह के रिलेटेड और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको दूंगी। और जो फ्रेंड्स मेरे चैनल में नए हैं, प्लीज़ वे लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में ही बेल आइकन है उसे भी दबा ले ताकि न्यू नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। एंड लेट्स मूव टू द वीडियो दैट इज कॉल्ड हमदर्द जोशीना। आइए सबसे पहले मैं हमदर्द जोशीना की पैकिंग आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह की पैकिंग में ये आती है, ग्रीन कलर की इसकी पैकिंग है और आप देख सकते हैं कि हमदर्द कंपनी द्वारा ये बनाई गई है। तो आइए बात करते हैं हमदर्द जोशीना। हमदर्द जोशीना जो है ये एक हर्बल तरीका है किसके लिए कि कोल्ड एंड कफ के लिए, यानी कि सर्दी खांसी जुकाम के लिए ये एक हर्बल और नेचुरल तरीका है जो कि यूनानी तरकीब से माना गया है। ये जोशीना जो है खांसी सर्दी के लिए एक बहुत पुराना जो है भरोसेमंद जो है यूनानी उपाय है जिसे आप कह सकते हैं। और ये हमारे सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ज़बरदस्त काम करती है, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है और बहुत प्राचीन काल से इसे हम यूज़ में ला रहे हैं। तो इसलिए ये एक भरोसेमंद टॉनिक है जिसे आप ले सकते हैं। और जो है ये सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये हर्बल है, यानी कि नेचुरल है। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं वो नेचुरल है, हर्बल है, तो आपके बॉडी में इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। और जो है ये बहुत नेचुरली जो है वर्क करती है और आपको सर्दी खांसी जुकाम से जो है वो रिलीफ दिलाती है। और भी बहुत सारी चीज़ों में ये काम में आती है, सिर्फ सर्दी खांसी जुकाम ही नहीं। अगर आपको थ्रोट रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, यानी कि गले से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। चेस्ट से रिलेटेड जो भी परेशानियां होती है उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। और जो है अगर आपको किसी भी तरह की सर्दी खांसी की वजह से जो है नेज़ल में या थ्रोट में या तो चेस्ट में जो प्रॉब्लम्स आती है उसमें भी ये जो है बहुत अच्छा वर्क करती है। तो आइए देखते हैं कि इसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है। तो इसकी जो पहली इंग्रेडिएंट है वो है मुलेट्टी। और हम सभी जानते हैं कि मुलेट्टी जो है आयुर्वेद में एक बहुत अच्छी औषधि मानी गई है जो कि हमारे सर्दी खांसी जुकाम के लिए भी अच्छी है ही। और वो जो है थ्रोट में, यानी कि गले की किसी भी तरह के प्रॉब्लम के लिए ये बहुत अच्छी जो है मुलेट्टी जो है बहुत अच्छी औषधि मानी गई है। गले में अगर खराश हो रही है, सूजन हो गई है, या तो गले में किसी भी तरह की इरिटेशन हो रही है, तो इन सारी चीज़ों से जो है मुलेट्टी जो है हमें छुटकारा दिलाती है। और इसमें जो इस सिरप में भी जो है मुलेट्टी का यूज़ किया गया है। सेकेंड जो इंग्रेडिएंट है वो है यूनाब। यूनाब जो है वो हमारे कफ, जो हमारे गले में या चेस्ट में कफ बन जाती है, उसे जो है लूज करने में ये मदद करती है। और हमें सांस लेने में जो दिक्कतें या परेशानियां होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो प्रॉब्लम्स होती है, उससे ये हमें बचाती है। तीसरी जो इंग्रेडिएंट है वो है अमलतास। अमलतास जो है ये भी कफ के लिए बहुत अच्छी एक औषधि है। ये भी हमारे कफ को जो है लूज करके आउट करने में मदद करती है। यानी कि कफ जो है कभी कभी क्या होती है कि हमारे चेस्ट में जम जाती है और वो निकलने का नाम ही नहीं लेती है। तो ये जो अमलतास है वो इसे पहले तो लूज करती है और उसके बाद इसे आउटिंग में भी जो है मदद करती है। और आपकी जो चेस्ट से रिलेटेड जो भी परेशानियां हैं, यानी कि चेस्ट कंजंक्शन है, जैसे कि चेस्ट में भारीपन है, वो बहुत ज़्यादा पेनफुल हो रहा है कफ की वजह से, तो उसमें भी ये जो है रिलीफ दिलाती है। चौथी जो औषधि है वो है तुलसी। और तुलसी जो है ये हम सभी जानते हैं कि ये बहुत आयुर्वेद में इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। बहुत प्राचीन काल से हम इसे सर्दी खांसी जुकाम के लिए यूज़ करते आए हैं, चाहे वो बच्चों के लिए हो या बड़ों के लिए हो। तुलसी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो तुलसी जो है क्या करती है, हमारे थ्रोट के इन्फ्लेमेशन को भी कम करती है। ये एक इम्यूनिटी बूस्टर भी है। और सर्दी खांसी में, यानी कि कोल्ड एंड कफ में, तो इसका ज़बरदस्त फ़ायदा है, हम सभी जानते हैं। और इसे हम डे टू डे लाइफ में भी काढ़ा के रूप में हो या किसी भी रूप में हो यूज़ करते ही हैं। तो तुलसी जो है इसमें भी मिलाई गई है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है बेनिफिट मिल सके। और जब सारी चीज़ों को मिला के इसे तैयार किया गया है तो आप समझ सकते हैं कि कितनी जो है पावरफुल टॉनिक बनाई गई है आपके लिए, ताकि आपको सर्दी खांसी जुकाम से जो है वो रिलीफ मिल सके। तो इसे जो है कोई भी एज ग्रुप के लोग ले सकते हैं, जैसे कि बच्चे, बड़े,
कोई भी ले सकते हैं, एडल्ट, बुजुर्ग। लेकिन हाँ, सिर्फ 5 इयर्स के नीचे के बच्चे इसे ना लें, क्योंकि ये इन्फेंट बेबी के लिए नहीं है। बाकी कोई भी लोग इसे ले सकते हैं। तो आइए इसकी बात कर लेते हैं डोज की, इसकी क्या डोज होनी चाहिए। तो एडल्ट लोगों के लिए यानी कि 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए ये 15 to 20 ml आप 2 टाइम्स अ डे ले सकते हैं, यानी कि 15 से 20 ml आप दिन भर में 2 बार ले सकते हैं। और आपको इसे गर्म पानी यानी कि ल्यूक वार्म वाटर के साथ, गुनगुने पानी के साथ लेना है। एक कप में या किसी भी बर्तन में आप गुनगुना पानी ले लें और उसमें जो है 15 से 20 ml जो है आप इसे डाल दें और उसके बाद आप इसका सेवन कर लें। तो ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा देगी। और एक बात का आप ध्यान जरूर रखें, या तो इसकी जो एक मतलब आपको जो परहेज करनी है वो है कि खाना खाने के तुरंत बाद आप इसे न लें। कम से कम एटलीस्ट खाना खाने के 2 घंटे बाद तक आप इसे न लें, और उसके बाद ही आप इसे लेंगे तभी ये पूरी तरह से वर्क करेगी, क्योंकि खाने के तुरंत बाद इसका इफेक्ट कम हो जाता है। तो आप इसे खाना खाने के तुरंत बाद न लें और इसे आप बिल्कुल निश्चिंत होकर लें, क्योंकि देखिए कंपनी भी लिख रही है कि इसमें नो अल्कोहल है, यानी कि कोई अल्कोहल इसमें नहीं है। तो अक्सर क्या होता है कि सर्दी खांसी की दवाई लेने के बाद हमें अक्सर नींद सी आती है, तो जैसा कि इसमें लिखा गया है कि अल्कोहल नहीं है, तो आप अगर इसे लेंगे तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी और आप बहुत आसानी से अपनी काम भी, डे टू डे लाइफ की काम भी कर सकते हैं और इसे ले भी सकते हैं। और अगर बच्चों को देना है, डोज की जहाँ तक हम बात कर रहे थे, बच्चों को देना है तो 5 इयर्स के ऊपर के बच्चों को सिर्फ 5 ml आप दें, यानी कि 5 ml, और बड़ों के लिए 15 से 20 ml। इससे ज़्यादा बच्चों को न दें, और अगर ज़रूरत हो तो आप डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद ही बच्चों को दें। और 5 साल के बच्चों को तो मैं रेकमेंड नहीं करूँगी, बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि ये इन्फेंट के लिए नहीं है। और फ्रेंड्स, इसकी आइए बात कर लेते हैं इसकी अब प्राइस की। इसकी जो प्राइस है वो है, ये देखिए, ये 200 ml की है और 200 ml की जो प्राइस है वो आज के डेट में 120 रुपये है, यानी कि 120 रुपीज़ इसकी प्राइस है आज के डेट की, और ये 200 ml में है। और भी ये बहुत सारी क्वांटिटीज़ में आती है, तो आप चेक कर सकते हैं, आपको जो क्वांटिटी की चाहिए आप ले सकते हैं। ये आपको किसी भी अच्छे आयुर्वेदिक दुकान में बहुत आसानी से मिल जाएगी, और अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। लेकिन ये एक प्रचलित दवा है, तो आपको ये बहुत आसानी से आपके लोकेलिटी में मिल जाएगी। ये हमारे यहाँ भी उपलब्ध है, और जो है इसे जो है आप किसी भी बुजुर्ग को भी बहुत आसानी से दे सकते हैं, क्योंकि ये एक हर्बल फार्मूला है, पहले भी मैंने आपको बताया। होप मेरा वीडियो आज का आपको पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक करना ना भूलें, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर ले, ताकि न्यू नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। आगे भी मैं बहुत सारे आयुर्वेदिक मेडिसिन की रिव्यू आपके लिए लाने वाली हूँ, जो बहुत इन्फॉर्मेटिव होंगी। सो हमारे साथ बने रहें। टिल देन, बाय।